हेलो दोस्तों, आज हमारे पास नोकिया का कीपैड मॉडल है। इसका चार्जिंग कनेक्टर टूट चुका है। हम आपको बताएंगे इसका ये चार्जिंग कनेक्टर कैंडल की मदद से लगा के इसको दिखाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम इस फ़ोन को ओपन कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, से जो कनेक्टर है पूरी तरह टूट चुका है। हम आपको दिखाते हैं कि कैंडल की मदद से इसका कनेक्टर कैसे चेंज करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका जो डैमेज पार्ट है उसको सही कर लेंगे। सोल्डर और रंगा की मदद से रिसोल्ड कर लेंगे। उसके बाद हम आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाते हैं कैसे करेंगे। तो दोस्तों, इसको लगाने से पहले हम इसको थोड़ी से अच्छे से वॉश कर लेंगे ताकि हमारा जो इसका पॉइंट है साफ हो जाए, इधर उधर ना हो गए। तो इसको हम क्लीनर और ब्रश की मदद से वॉश कर लेंगे। हम आपको दिखा रहे हैं, देखिए हमारा ट्रैक पूरी तरह से क्लीन हो चुका है। इसका दोस्तों, इसमें कैंडल की मदद से जैक लगाने के लिए हम सबसे पहले जैक को दिखा दे रहे हैं हम आपको। देखिए, ये जो हमारा जैक है इस पे हम शोल्डर की मदद से रांगा लगा लेंगे। यहाँ पे पूरे पार्ट पे रांगा थोड़ा लगा लेंगे और पूरी पॉइंट है उस पर भी रांगा लगा लेंगे और वहाँ पे भी थोड़ा थोड़ा रांगा लगा देंगे। फिर दिखाते हैं हम कैसे करते हैं। फिर कैंडल जला लेंगे। इसके बाद हम अपने फ़ोन की पीसीबी पे थोड़ा सा पेस्ट लगा लेंगे ताकि हमारा फ़ोन का जो पीसीबी है डैमेज ना हो। इसको हम कैंडल की मदद से थोड़ा सा हीट करेंगे। उसके बाद आपको हम दिखाते हैं।
जब हमारा रांगा हीट हो जाएगा तो हम कनेक्टर को वहाँ पे सही सेट करके अपनी चिमटी की मदद से सेट करके उसके चिमटी से थोड़ा सा दबा देंगे ताकि हमारा जो रांगा है वो अच्छे से पकड़ सके। इसके बाद हम कैंडल को बुझा देंगे और थोड़ा सा कुछ देर तक पकड़े रहेंगे। फिर जब हमारा रांगा है थोड़ा सूख जाए उसके लिए हम रख देते हैं ताकि बोर्ड हमारा भी पीसीबी गर्म है थोड़ा ठंडा हो जाए। इसके लिए हम कुछ देर तक उसको रख देते हैं। उसके बाद नीचे थोड़ा ये आता है उसको वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद इसको हम चेक करेंगे कि हमारा कनेक्टर सही वर्क कर रहा है या नहीं। तो इसके लिए मैं आपको चेक करके दिखा दे रहा हूँ। ये जो हमारा कनेक्टर है लग चुका है या पूरी तरह से अच्छे से। अब हम इसको मल्टीमीटर की मदद से चेक करके बता रहे हैं कि हमारा कनेक्टर काम कर रहा है या नहीं। तो इसके लिए मल्टीमीटर लेंगे, इसको वोल्ट पे सेट करेंगे 20 वोल्ट पे, और इसका जो दोनों सिरा इसको हम एक माइनस ग्राउंड पे और एक बैटरी कनेक्टर के प्लस पॉइंट पे लगाएंगे। देखेंगे कितना वोल्टेज है। तो देखिए हमारा 4 वोल्ट आ रहा है, मतलब हमारा कनेक्टर सही वर्क कर रहा है। अब हम इसको फ़ोन में फिट लगा के आपको दिखा दे रहे हैं कि हमारा फ़ोन चार्जिंग कर रहा है या नहीं। देखिए दोस्तों हमने फ़ोन क्लोज कर चुके हैं। अब बैटरी भी लगा दें। अब चार्जिंग पे लगा कर देख रहे हैं कि हमारा चार्जिंग वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो दोस्तों देखिए मेरा फ़ोन ओपन हो चुका है, चार्ज भी कर रहा है। तो थैंक यू गाइज।